National capital is specified. However, if date of additional capital is specified, then we will calculate interest on additional capital also. However, if date of additional capital is specified, then we will calculate interest on additional capital also. Then we will calculate interest on additional capital also for the respective months. For the respective months. Otherwise, if no date is given, then we will. Otherwise, if no date is given, then we will ignore interest on additional capital. सर वो ड्रॉइंग्स जैसे 6 मंथ्स अज्यूम नहीं कर सकते इसका ड्रॉइंग्स का इसलिए करते हैं क्योंकि उसका हमेशा 6 ही मंथ्स बीच बीच में लिखे जाता है. कैपिटल कभी भी आ सकता है. कैपिटल ड्रॉइंग तो हमेशा आगे पीछे बीच में ही होता है. कैपिटल कैन कम आफ्टर 3 मंथ्स 9 मंथ 6 मंथ लास्ट डेट 6 और लास्ट ऑफ द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन रिलेटिंग टू द बिजनेस ऑफ मेहता who keeps the books under single entry. Ascertain. Do statement of six maybe. कर रहे हैं हम लोग. From the following information relating to the business of Mr. Mehta, who keeps the books under single entry system, ascertain the profits or loss for the year. Mehta, can you all see the data of six sum? What different thing you can call 2 years ka kya banane ka statement of affairs, because they haven't given you any of the capitals, right? Both the capital we need to calculate by making statement of affairs. So column kaise banega? But liability amount. Assets amount. Which of single you'll have two columns. Do nahi kar sakte ho. Chalega. That also you can easy. But this is easier. You have two columns baju baju mein, opening closing, opening closing. दोनों कैपिटल सामने सामने मिल जाए. Got it? So liability amount, asset amount. And नीचे पढ़ो. Mehta withdrew 3000 during the year to meet his outdoor expenses. What are these? Drawing. He also withdrew 2000 from business bank account for daughter's college fees. Drawing. Machinery and furniture are to be depreciated by 10 and 5% respectively. That is adjustment plus or minus. Minus. आगे पढ़ना. Additions to plant and furniture are on 110-16. Dekha? Additions to plant and furniture are on 110-16. Ye thoda important. Adjustment ka aayenge tabhi batao. Filhal to draw karna hai. Straight forward. Capitals dhoondna hai. Dhadak dhad. Sir, abhi 2 saal assume kiya because ek bhi capital nahi. Assume nahi kiya maine. Samne data nahi diya na capital ka. Capital diya hai kya? Nahi. Capital dhoondna hai. कैपिटल कैसे ढूंढा करके ऐसे माइनस तो कैपिटल इज मिसिंग ना सो दैट्स व्हाई आई एम डूइंग बोथ द स्टेट टू फाइंड आउट बोथ द कैपिटल वन एट द बिगिनिंग वन एट द अब तक हमने क्या किया तीनों प्रॉब्लम उसने स्टार्ट किया था ओपनिंग कैपिटल वाज देयर वी इज दिस द फर्स्ट ईयर कंटिन्यूइंग ईयर कंटिन्यू लास्ट ईयर आल्सो वाज कंटिन्यूइंग ईयर लास्ट ईयर भी कुछ बिजनेस में एसेट्स लायबिलिटीज ऑलरेडी थे इस साल भी कुछ एसेट्स लायबिलिटीज ऑलरेडी कैलकुलेटिंग बोथ द कैपिटल्स बाय स्टेटमेंट ऑफ ऑडिट डायरेक्टली दे दिया तो लिख दो फिर ये स्टेटमेंट भूल हो जाए सो बोथ द कैपिटल्स यू नीड टू कैलकुलेट बाय स्टेटमेंट ऑफ इन द बुक्स ऑफ कौन है ये अभी इधर है ना थोड़ा ध्यान रखना है खाली फॉर्मेट में इन द बुक्स ऑफ मिस्टर मेहता ठीक है ये स्टेटमेंट ऑफ एस एज ऑन डॉट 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 ठीक है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स एज ऑन डॉट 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 यार मत लिखना क्योंकि 2 साल गया समझा कि नहीं डोंट राइट योर ओवर देयर योर विल राइट अपॉन अबव पॉइंट्स कॉलम्स के ऊपर विल राइट योर
ये हो गया कॉलेज में चैप्टर कोई बैठा था सीनियर सिंगर एक लेक्चर में तो खत्म हो गया जर्नल है जर्नल वही है जर्नल इज जर्नल 10 मार्क्स 5 क्वेश्चन तो सर लेजर के लिए भी जर्नल तो करना ही पड़ेगा लेजर कहाँ है पैकिंग है ना लेजर जर्नल और लेजर में ऑप्शन है तो लेजर का तो अलग ही तो लेजर में जर्नल ही आया पड़ेगा ना सर लेजर में जर्नल रहेगा बट थोड़ा इजी रहेगा ये जर्नल में प्रॉपर दे रहा है जर्नल आई डाउट दे अबाउट लेजर इसी साल में दे क्योंकि कोई साल में नहीं पूछा लेजर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स एज ऑन डॉट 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 ठीक है अभी कौन सा है वन बिगिनिंग और एंडिंग क्या है 1670 ना तो इधर लिखने का इसका ऊपर अमाउंट के ऊपर 1416 31st March 1770 1416 31st March 1770 लाइबिलिटीज एंड एसेट्स छापो एंड कैलकुलेट ढूंढो अपना कैपिटल ढूंढो सर बैंक बैलेंस में क्रेडिट में 200 और डेबिट में 1800 सी आर मतलब ओडी सी आर मतलब नॉर्मल सर 1416 और क्वेश्चन में 2016 है सिक्स है कि 16 है 16 बराबर तो है दिक्कत हो सॉरी सॉरी Plant and machine 10,000 and 20,000 साथ में ही बनाते जाओ फर्नीचर बिगनिंग में था 6 एंड में हो गया 60 करेक्टली स्टॉक बिगनिंग में था 11 एंड में हो गया 9 सन्ड्री डेटर्स बिगनिंग में था 4,000 एंड में हो गया 4,500 बैंक का ध्यान रखना बैंक बैलेंस पहले सीआर दिया फिर डीआर दिया सीआर मतलब ओवरड्राफ्ट तो बिगिनिंग में इट वाज ओवरड्राफ्ट तो राइट हियर बैंक ओवरड्राफ्ट बिगिनिंग में इधर और एंडिंग में था नॉर्मल बैलेंस 1,800 एंड सन्ड्री क्रेडिटर्स सन्ड्री क्रेडिटर्स 5,000 था हो गया 3,000 आई थिंक वी कैन कैलकुलेट बोथ द कैपिटल्स नाउ दिस इज 16 27 31,000 इज द टोटल माइनस 5200 स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट इस समय और लास्ट 3 समय मेजर अभी क्या अलग किया मैंने समझा क्या हुआ दो साल और एक साल दो साल और एक साल
ओपनिंग कैपिटल दे दिया था यहाँ पे हमने ढूंढा। अब तक हम लोग फर्स्ट ईयर कर रहे थे बिजनेस का, ये कंटिन्यूइंग स्टेटमेंट ऑफ एक्ट बना के ढूंढ लिया। आर दीज एक्यूरेट फिगर्स आर एस्टिमेटेड कैपिटल एस्टिमेट। ये क्या ये ओपनिंग है, क्लोजिंग है, कौन सा ओपनिंग? 25 ये ओपनिंग है ना, 1416-17 का ढूंढ रहे वालों, तो लिखने का जरूर नहीं है ना ओपनिंग कैपिटल। ना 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 खाली कैपिटल, ओपनिंग इज 25 है ना, 1416 31st मार्च 1798 पे हो गया 47800। इफ यू इमेजिन योर फाइनल अकाउंट इट्स लाइक दिस, ओपनिंग कैपिटल स्टार्ट हुआ था 25800 से और एंड में हो गया 47800 लाइक दिस। तो ये जो है ना ये ओपनिंग है और ये क्लोजिंग, दिस इज क्लोजिंग, दिस इज ओपनिंग। बट यू कैन ऑल्सो मेक टू स्टेटमेंट्स अलग अलग, नहीं कंफ्यूजन हो रहा है तो ये अलग, ये अलग क्या है ना, इजी है ऑप्शन बराबर, दिस इज इजी। कम टू स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस, कौन से ईयर का बनाना है स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस फॉर 31st? नहीं क्या ये एक ही साल 1617 31st मार्च 17 ठीक है 1617 का ही ढूंढ रहे हो समझा ना, ईयर डॉट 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 दो नहीं बनाना है यहाँ पे, एक ही करना है 31st मार्च 17 का स्टेटमेंट। अभी स्टार्ट करते हैं क्लोजिंग्स। क्लोजिंग कैपिटल कितना था बोलो? 47 क्लोजिंग कैपिटल था 47800 इन द आउटर कॉल। फिर आता है ड्रॉइंग्स, तो रीड अबाउट ड्रॉइंग्स क्या दिया है। वैता विड्रू 3000 टू मीट आउटवर्ड एक्सपेंसेस 2000 फ्रॉम बिजनेस बैंक, तो दोनों कैश ड्रॉइंग्स ही है, ये कुछ ब्रेकअप वेकअप करने की जरूरत नहीं है, सीधा 5000 दिखा सकते हो बाहर, 3+2 5 है कैश राइट। देन स्टॉक ड्रॉइंग्स कुछ नहीं है, एडिशनल कैपिटल है क्या? नील है, तो अगर लिखा है एडिशनल कैपिटल तो मेक इट नील, नहीं लिखा है स्किप भी कर सकते, स्किप दिस स्टेप बिकॉज देयर इज नो एडिशनल कैपिटल, अगर लिख दिया है तो मेक इट नील। देन लेस ओपनिंग कैपिटल, व्हाट इज योर ओपनिंग कैपिटल? आई थिंक इज 25,800 सब्ट्रैक्ट दिस 27,000 is your what? Profit before adjustments. इसमें अभी भी adjustments बाकी है। चलो यहाँ तक खाई मत करना, बुरा अलग adjustment। फिर आ जाओ adjustments पे। मोक्षा गड़ा जी नो? हाँ। She lost marks in single. In the business. क्या कैलकुलेशन? इसमें हार्ड थोड़ी ना है, सिंपल चिंदी सा कैलकुलेशन, ध्यान रखना। उसने ओपन करवाया था पेपर के बाद तुरंत बाहर निकल के आंसर डाल दिया, मेरे को फोन किया सर ये क्या है, कैलकुलेट करके बोला इधर ही रोने का चांस। बोलता है इतना मेहनत किया है वेलिंगकर था, इंदौर का एक था कॉलेज और एक दिल्ली का था, बट यू कैन बी डूइंग फॉर 6 मंथ्स।
IIMs कैसा है? तीन राउंड रहता है, एक एंट्रेंस एग्जाम रहता है, जीडी रहता है, पर्सनल इंटरव्यू. पर्सनल इंटरव्यू का मैंने भेजा था, किसी ने पढ़ा हो कोरा वाला? स्टूडेंट का रीड दैट इज एंटायर पर्सनल इंटरव्यू अमोल अर्ना के. उसने दोनों का इंटरव्यू डाला है, बैंगलोर आई एम, बैंगलोर आई एम अहमदाबाद. सो मेन थिंग इज दैट ओनली, क्रैकिंग द इंटरव्यू एंड जीडी. परसेंटाइल स्कोर इज 6 to 8 मंथ्स का स्टडीज, यू कैन क्रैक. 99% तो यू कैन स्क्रैक एंड यू कैन स्कोर 99. आई गेव ना महाराष्ट्र का 14th रैंक, मतलब आई हैड सम 99 point something परसेंट महाराष्ट्र. उसमें 14th आया, उसमें 14th रैंक. उसके लिए वर्क एक्सपीरियंस रहेगा ना तुम्हारा, पढ़ने के टाइम लेने का फिर वर्क फर्स्ट एंड देन अप्लाई फॉर एमबीए. कॉलेज प्लेसमेंट रहता है. बीएमएस में तो सेकेंड ईयर इंटर्नशिप रहता है, वहां पे वर्क फॉर अ कपल ऑफ इयर्स. अब्रॉड जाने के लिए तो बहुत काम है, किसी को प्लान है तो अब्रॉड के लिए तो वर्क एक्सपीरियंस इज लाइक कंधे पे उठा के दे अप्रिशिएट. वर्क एक्सपीरियंस, CSR, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कुछ, ऑल दीज थिंग्स आर वेरी वर्थ वाइल. प्रैक्टिकल बेस है ना पूरा, जितना काम करेगा उतना ज्यादा सीखा. एमबीए के लिए खासकर वर्क एक्सपीरियंस इज माय वर्क. CN और यू कैन डू आर्टिकलशिप में आ जाता है. सी नाउ कम बैक टू द प्रॉब्लम. सी प्रॉफिट्स बिफोर एडजस्टमेंट तक क्लियर सबको. अभी एक ही एडजस्टमेंट करना है अपने को, डेप्रिसिएशन यहाँ पे मिला. डेप्रिसिएशन में पढ़ो, मशीनरी एंड फर्नीचर टू बी डेप्रिशिएटेड बाय 10% and 5%. तो किस पे लेने का, ओपनिंग पे कि क्लोजिंग पे? तो अगर कुछ डेटा नहीं दिया होगा, सिर्फ डेप्री देके छोड़ दिया होगा. अभी अभी मैंने नोट दिया, ऑल एडजस्टमेंट्स आर डन ऑन क्लोजिंग. आई वुड हैव सिंपली टेकन डेप्रिसिएशन ऑन दीज वैल्यूज, राइट? है ना, क्लोजिंग ऑफ मशीन, क्लोजिंग ऑफ फर्नीचर, स्टोरी. बट यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी है, क्या इन्फॉर्मेशन दी है? एडिशंस टू द प्लांट एंड फर्नीचर वे मेड ऑन 1/10/16. कैन यू ऑल सी दैट? अभी इन्फॉर्मेशन दिया है तो अपना दिमाग नहीं लगा है, यू हैव टू गो अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम. तो एडिशन टू द मशीन एंड प्लांट मेड ऑन 1/10/16 का मीनिंग क्या हुआ? देखो यहाँ मशीन शुरू में कितने का था? 10 का. एंड में कितने का हुआ? 20 का. मतलब बीच में कितना खरीदा? 10 का खरीदा रहेगा. कब खरीदा है? 1/10.